मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि आपको थंबनेल देखकर पता चल ही गया होगा कि मैं आज क्या करूँगा। तो गाइस आज मैं जो करने वाला हूँ ना उसके बारे में मैं पहले बता देता हूँ आपको। तो गाइस जैसा कि देख रहे हैं ना, ये मेरा 9 वाट का LED बल्ब है, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ ना कि एक जो होता है ना, इसमें जो एक SMD है, ये एक बल्ब फ्यूज़ हो चुका है, ठीक है। इसमें ब्लैक कलर का कुछ पड़ गया है इसमें, तो ये फ्यूज़ है, ठीक है। तो गाइस इसको क्या करूँगा ना, इसको यहाँ से रिमूव करूँगा, ठीक है। रिमूव करने के बाद में इसको जलाने के लिए ना, आप ऐसा SMD अगर आपके पास में होगा तो वहाँ से रिमूव करके यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। अच्छा वाला तो जलेगा, ठीक है। वरना आप क्या करते हैं, कुछ लोग ऐसा होता है ना कि कुछ लोग इसे करके हटा देते हैं, ठीक है। हटाने के बाद क्या करते हैं, यहाँ पे आपस में इसको शॉर्ट कर देते हैं इसको। कुछ लोग क्या करते नहीं, इसको यहाँ से तोड़ देते हैं, तोड़ कर यहाँ पे आपस में शॉर्ट कर देते हैं। और शॉर्ट करने के बाद क्या होता है ना, इसको शॉर्ट करके यहाँ पे लगा देने से इसको जलने लगता है, ठीक है। तो ऐसा करना मतलब गलत है वो, मतलब तुरंत आपको ख़राब हो जाएगा, तकरीबन वही 2-4 दिन में ख़राब हो जाएगा, 1 दिन में ख़राब हो सकता है। तो उसके लिए क्या करना होगा ना, आपको यहाँ पे एक रजिस्टर लगाना होगा, ठीक है। वो 100 ओम का रजिस्टर होगा। कैसा होगा वो मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ इस प्रकार का रजिस्टर होगा, ठीक है। तो इसको यहाँ से रिमूव करके और उसको यहाँ पे लगाना होगा, ठीक है। लगाने के बाद में क्या होगा ना, ये इस पे सभी पे बराबर वोल्टेज होगा, ठीक है। और इस SMD का जो वोल्टेज आता है ये ऑब्जर्व कर लेगा, ठीक है। तो ये ऑब्जर्व करने के बाद में क्या होगा ना कि सब आराम से चलेगा और ये LED बल्ब बहुत दिन तक चलेगा, ठीक है। तो इसको मैं आपको करके दिखाता हूँ और आपको जला के दिखाता हूँ कैसे जलेगा। तो चलिए मैं इस रजिस्टर को यहाँ पे लगाता हूँ, देखिए यहाँ पे लगाना है आपको, ठीक है। तो मैं लगा के आपको दिखाता हूँ फटाफट। तो कुछ इस प्रकार से आपको कर लेना है। और अब चलिए इसको टेस्टिंग करते हैं, क्या ये मेरा जलता है या नहीं जलता है। तो चलिए हम इसको चेक कर लेते हैं, क्या ये मेरा LED बल्ब जो मैं बनाया हूँ ये जलता है या नहीं जलता है, ठीक है। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा ना, आपको मालूम ही है, सीरीज बोर्ड का सहारा लेना पड़ता है। चलिए मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ। और देखिए गाइस यहाँ पे ना आपको वो रजिस्टर लगा लेना, उससे क्या होता है ना, आपका जो बल्ब है ना बहुत दिनों तक चलेगा, जल्दी फ्यूज़ नहीं होगा। चलिए इसको चेक करते हैं। देखिए गाइस ये कितना अच्छा से जलने लगा, ठीक है। और इसका रोशनी भी देखिए काफ़ी ज़्यादा रोशनी है। तो फ्रेंड्स आपको ऐसा ही कर लेना है, ठीक है। 100 ओम का ये आपको रजिस्टर लगाकर यहाँ पे ये LED बना लेना है। इससे आपका LED बहुत दिनों तक चलेगा और आपका जल्दी फ्यूज़ और ख़राब भी नहीं होगा। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।